अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। मोहम्मद यूसुफ से बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डरागादी खां से। और सबसे पहले मैं अपने भाइयों का दोस्तों का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो मेरे दोस्त मेरे भाई मेरी वीडियो दिलचस्पी से देखते हैं। तमाम अपने भाइयों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। गुजारिश है मेरे भाई आपने वीडियो शुरू से रहना, आपने एंड तक आपने देखनी होगी। आज मेरे दोस्त मैं ना अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त आपको एक बड़ी लाट आपको ज़बरदस्त VIP बकरियों की लाट अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। और आज जो रेट मेरे दोस्त मैं आपको देने वाला हूँ इंतहाई और मुनासिब आपको सस्ते रेट में आपको देने वाला हूँ। और मेरे भाई अगर ये लाट आप लेना चाहते हैं कल या परसों वाले दिन आप डेरा गादी खां बिस्मिल्लाह गोट फार्म पर आप आ जाएं। इंशाल्लाह आपको इंतहाई मुनासिब आपको सस्ती बकरियां मिलने वाली है। अगर मेरे भाई आपने मेरा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म चैनल सब्सक्राइब नहीं किया आप दोस्तों को गुजारिश करता हूँ मेरे भाई आप चैनल में भी मेरा सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटे से प्रेस करके ऑल पे कर लें तो मज़ार भी जो मैं अपने भाइयों को दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। मेरे भाई इसमें बकरियाँ जो है अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको जो दिखा रहा हूँ ना मेरे भाई इसमें मुख्तलिफ इसमें नस्लें मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसमें अबलग भी दिखा रहा हूँ, बीतल भी दिखा रहा हूँ, मतलब इसमें 5 तो 6 नस्लें इसमें दिखा रहा हूँ। अभी मेरे भाई इसमें कुछ क्रॉस भी हो गया, कुछ क्रॉस भी हो रही हैं, लेकिन मैं जो आपको रेट देने वाला हूँ ना आपको खाली बकरियों का रेट आपको देने वाला हूँ। बाकी अगर ये लाट लेना चाहता है कल या परसों वाले दिन मेरे भाई आप आ जाएं। अगर आप लेट हो जाते हैं आप कहते हैं फिर यूँ से भाई हम दूर से आए थे, हम यही लाट ख़रीदने के लिए आए थे क्योंकि मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह हर रोज़ के मेहमान आते हैं, आप भी आएँ इंशाल्लाह। आप जो जितना जल्दी मेरे भाई आएंगे ना आप उतना आपको फ़ायदा होगा। इनके रेट जो है ना बहुत एक इंतहाई मुनासिब आपको मिलने वाले। पाकिस्तान की जितनी भी गोट फार्म है ना 5 तो 7 हज़ार आपको ना फ़ी बकरी आपको सस्ती मिलने वाली है। आप कल या परसों वाले दिन आप डेरा गादी खां में आप आ जाएँ इंशाल्लाह आपको पहले सुबह वाली दूसरे सुबह वाली आपको बकरियाँ आपको मुनासिब आपको मिलने वाले। इसमें मेरे भाई मैं चलती फिरती आपको बकरियां दिखा रहा हूँ। चलती फिरती बकरी को दिखाने का मकसद क्या होता है इसमें मेरे भाई, क्योंकि बकरी जो अगर बीमार होती है जो ऐब नुक्स वाली होती है वो सामने नज़र आ जाते हैं। इसमें कोई भी ऐब नुक्स वाली नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह ऐब नुक्स से पाक है ये बकरियाँ। ये टोटल जो बकरी की लाट में आपको इस बकरियों की लाट जो दिखा रहा हूँ ना मेरे भाई ये टोटल जो है ना ये 35 है। 35 बकरियों की लाट अल्हम्दुलिल्लाह आप खुद थोड़ा सोच लें मेरे भाई। अगर इस बकरियों की आप फार्मिंग करना चाहते हैं ना, अगर आप खुद थोड़ा सोच में साल में ना 2 बार बच्चे देती है, 6 महीने में 1 बार। अगर फर्ज करें अगर 2 बच्चे तक इनका हिसाब लगा इनका 5-6 महीने में कितने बच्चे बनते हैं इस बकरियों से भी अलावा अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह इनको बहुत ही बरकत है। जितना आपके पास मेरा भाई गुरफत है, जितना आपके पास गुंजाइश ना अपनी गुंजाइश अपने गुरफत के मुताबिक रखे। मैं तो अपने भाइयों को दोस्तों को रिक्वेस्ट करता हूँ मेरे भाई आप बकरियों की फार्मिंग करें, अल्हम्दुलिल्लाह इसमें बहुत ही बरकत है। और अगर 2 रखें 4 रखें 5 रखें उन दोस्तों के लिए भी गुजारिश करता हूँ मेरे भाई अगर आपके पास ज़मीन और रकबा है आपके पास बकरियाँ वगैरह नहीं है मेरे भाई आप बकरियों की एक बार फार्मिंग करें, अल्हम्दुलिल्लाह इसमें बहुत ही फ़ायदा होगा। ये वाली जो बकरियाँ हैं मेरे भाई जहाँ भी आप इनको रखें ना आराम से रख सकते हैं। ये उन दोस्तों के लिए ज़्यादा बेस्ट होती है जो अभी पहली बार काम करते हैं, जिसके पास मालूमात भी नहीं होती, ये उनके लिए ज़बरदस्त होती है। क्यों मेरे भाई ये मौसम के लिहाज से सही है, सर्दी गर्मी भूख प्यास सबको ये बर्दाश्त करती है। पाकिस्तान इनको जहाँ भी रखना चाहते हैं आप बेफिक्र होकर आप इनको रख सकते हैं। लेकिन वैसे भी ये बकरियाँ जो है ना अपना खर्चा खुद निकाल लेते हैं मेरे भाई। वो कैसे, इनका अच्छा ठीक ठाक खासा दूध होता है, इनका खर्चा वहाँ से दूध से भी पूरा हो जाता है। बाकी ये देखें माशाल्लाह इसमें सिर्फ एक महीना मक्खी चीनी बकरा छोड़ा हुआ है, बाकी तमाम के तमाम जो है ना 34 बकरियाँ हैं। बाकी क्वालिटी मेरे भाई आपके सामने ज़्यादा बोलने की तारीफ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप कल जब परसों वाले दिन मेरा भाई आप आ जाएं, ऊपर मेरा नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पर कॉल करें व्हाट्सअप करें, हमारे बिस्मिल्लाह गोट फार्म का विजिट करें। ठीक है मेरे दोस्तों, उम्मीद है मैंने आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई। अजान आ रही है मेरे भाई, वीडियो को ख़त्म करते हैं और हमें देखिए इजाज़त, नेक्स्ट वीडियो में हम अपने भाइयों को मिलेंगे।